अनबीटेबल, अनरियलिस्टिक, अनबिलीवेबल प्राइस के साथ आज का ये पीसी बिल्ड आपके लिए डेडिकेटेड है। इस कंप्यूटर में हम जो प्रोसेसर इस्तेमाल करने वाले हैं वो है AMD की तरफ से आने वाला AMD का Ryzen 3 3200G, जिसमें आपको AMD Radeon का ग्राफिक्स भी इंटीग्रेटेड देखने को मिल जाता है। इसी के साथ ही इस कंप्यूटर में हम जो मदरबोर्ड इस्तेमाल कर रहे हैं वो है Gigabyte ब्रांड की तरफ से आने वाला, जिसका मॉडल है B450MK। इस मदरबोर्ड में आप AM4 सॉकेट के सारे प्रोसेसर को लगा सकते हैं। 5000 सीरीज का सारा प्रोसेसर ये मदरबोर्ड सपोर्ट करता है। क्रूशियल ब्रांड का 8GB का DDR4 3200 मेगाहर्ट्ज में रैम है। 256GB की NVMe SSD का इस्तेमाल कर रहे हैं, जो कि स्टारलाइट स्कूडा ब्रांड का है। इसके बाद इस कंप्यूटर में हम 450 वाट का Zebronics की तरफ से आने वाला पावर सप्लाई का इस्तेमाल कर रहे हैं, जो कि ब्लैक गोल्ड सीरीज में है। कैबिनेट का इस्तेमाल कर रहे हैं वो है फ्रंटेक ब्रांड की तरफ से आने वाला बेसिक लेवल का ATX कैबिनेट है, जिसका मॉडल है फ्रंटेक मिस्टिक। काफी पॉपुलर कैबिनेट है, बजट के अकॉर्डिंग बिल्ड क्वालिटी काफी बेहतरीन है। इसी के साथ ही हमारा फाइनल पीसी बिल्ड कंप्लीट हो जाता है। इस पीसी का प्राइस अनबिलीवेबल है। इस पीसी का प्राइस मात्र 14,990 है।